الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله العظيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إننا في بحر غم مغرقون خذ يدي سهل لنا اشقادنا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملارا رہنما بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک کوئی لب خاموش نہ رہے محبت کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ ہر قسم کی توریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات والا صفات کے لیے جو مالک کائنات بھی ہے اور خالق شش جہات بھی اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی مکرم شفیع معظم امام الانبیاء رحمت دو عالم امام الانبیاء احمد مجتبی حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں اپنی ارادتوں عقیدتوں اور نیاز مندیوں کا خراج پیش کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات بھائی محمد شہزاد اور ان کے دیگر اہل خانہ نے آج کی اس خوبصورت بزم کا انعقاد کیا جس میں مجھے اور آپ کو حاضری کی سعادت نصیب ہو رہی ہے اللہ رب العزت کے پاک دربار میں دعا ہے اللہ رب العزت ہماری حاضری کو اپنی پاک بارگاہ میں مستجا فرمائے جو لمحات اللہ اور اس کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں بسر ہو جائیں وہ لمحات بڑے قیمتی ہوتے ہیں اصل میں کامیاب انسان کی زندگی وہی زندگی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں بسر ہو جائے اعلی حضرت نے کہا تھا نا کہ وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وقت گزرا ہے جو محبت سے بولیں وقت گزرا ہے جو آپ کی یاد میں اس گھڑی کی سعادت پہ لاکھوں سلام اس گھڑی کی سعادت پہ لاکھوں سلام تو صاحب وہ آپ حضور کے میلاد کی محفل میں آئے ہیں تو انسان جب بھی کسی مجلس میں جاتا ہے تو جس طرح کی مجلس ہو اسی طرح کا انسان مزاج لے کے بیٹھتا ہے شادی پہ جائے تو انسان خوش ہوتا ہے کہیں فوتگی پہ جائے تو انسان کے چہرے پہ پریشانی ہوتی ہے کبھی ایسا ہوا ہے کہ بندہ شادی پہ جا کے رونا شروع کر دے ایسا ہوا ہے کبھی کو کرے بھی تو لوگ کہتے ہیں یہ بے وقوف ہے ایسے پتہ ہی نہیں جگہ مسکرانے والی ہے تو آپ سرکار کے میلاد میں آئے ہیں تھوڑا سا چہرہ خوشی سے آپ کو جھلنا چاہیے یار میں جب سے آیا ہوں آپ کو پریشان ہی دیکھ رہا ہوں نعرے کا جواب دیں نعرہ تکبیر پیچھے والے حضرات ہاتھوں کو اٹھائیں نعرہ رسالت ایسے نہیں نعرہ رسالت سرکار کے میلاد کی محفل میں آئے ہیں بھائی تو آپ کو خوش ہونا چاہیے چہرے پہ مسکراہٹ ہونی چاہیے میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آپ اتنی لمبی چوڑی ہماری محفل نہیں ہے
वक्त के दामन में इतनी गुंजाइश नहीं कि मैं ज्यादा बातें करूं, बस चंद मिनट की हाजिरी है। आपसे यही गुजारिश है कि आप जितनी देर भी बैठे, एक तो घुटनों को छोड़ दें, सीधे बैठे पंजाबी में जैसे चौकड़ी मार के बैठे ना, उस तरह बैठे आप, इस तरह आपको सुस्ती भी नहीं चढ़ेगी। और वैसे भी महफिल के जो आदाब होते हैं, मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर किया जाए तो सामईन की ये कफियत होनी चाहिए कि हम आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए हैं। ये अदब लिखा है मुफस्सिरीन ने, बल्कि वो जब भी कोई सीरत की किताब पढ़े, किसी भी सीरत की किताब को उठाएं तो शुरू में लिखा होता है कि तुम आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ने लगे हो, अपनी कफियत इस तरह बना लो कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक जिक्र है तो आप बड़ी मोहब्बत के साथ, तवज्जो से, अदब के साथ शरीफ रखें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। अरबी वैसे लफ्ज मिलाद का जो लफ्ज है ये अरबी का लफ्ज है, उर्दू में इसे योम पैदाइश कहते हैं और इंग्लिश वाले इसे बर्थडे भी कहते हैं। जब किसी की बर्थडे पे जाए तो इंसान खुश होता है कि नाराज होता है? आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की योम पैदाइश पे आए हैं, आपके चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए। बहरहाल आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुनने और करने के लिए हम यहाँ पर हाजिर हुए हैं। हमने कायनात में थोड़ी सी काम करें, किसी का भी इतना जिक्र होता हुआ नहीं देखा जितना जिक्र मेरे हुजूर का हो रहा है। आला हजरत ने कहा था, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर लगाएं आका तेरी ही दास्तान है। और फिर फरमाते हैं, अर्श से फर्श तक, फर्श से अर्श तक, जहां पर भी आप देखेंगे आपको आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के झूठे झूलते हुए नजर आएंगे। तो शुरू से ही अहले ईमान का यह तरीका रहा है कि अहले ईमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से अपने ज़ाहिर व बातिनों को मुअत्तर फरमाया करते थे। शेख महदी अल्फाजी शरह दलालुल खैरात में लिखते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुन के जिस बंदे के सीने में ठंड ना पड़े, उसके सीने में धड़कने वाला दिल किसी मोमिन का दिल ही नहीं है। ये हो नहीं सकता कि जिक्र आमना के लाल का छेड़ा हो पे तस्कीन कल्ब को ना पहुंचे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पूरी कायनात के लिए रहमत बन के तशरीफ लाई, जो मैंने आयत मुकद्दस साहब के सामने तिलावत की। खालिक़े कायनात ने इरशाद फरमाया, महबूब हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा है। एक ये जहान है, एक आलम बरज़ख है, फिर कायनात के कितने भी जहान हैं, हर जहान के अंदर जो जो मखलूक रहती है, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो हैवान हो, चाहे अशरातुल अर्द हो, हैवानात हो, जमादात हो, कोई भी चीज हो, महबूब हमने आपको हर चीज के लिए रहमत बना के भेजा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत कितनी वसी है और किस किस बंदे को उस रहमत से हिस्सा मिला है। आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के पहले के जो हालात हैं उनको पढ़ के देखें। एक बाप अपनी बेटी को जिंदा दरगोद कर देता है और उसको जरा भी एहसास नहीं होता कि मैं गुनाह कर रहा हूं, इतना बड़ा गुनाह कि सका बाप अपनी बेटी को अपने हाथ से जिंदा दरगोद करता है। आप तारीख की कुतुब उठा के देखें और मुआशरा इतना सफाक है, उसको ये काम करने पर दाद मिलती है कि तुमने बड़ा अच्छा काम किया है, अपनी बेटी को जिंदा दरगोर करके अपनी इज्जत को बचा लिया है। ऐसा मुआशरा जुर्म माफ होता है लेकिन मुजरम मुंह छुपा के फिरता है, सरेआम नहीं फिरता। लेकिन इतना सफाक मुआशरा था, इतना सफाक मुआशरा कि बाप अपनी बेटी को जिंदा दरगोद करके दफन करके आ रहा है और मुआशरा उसे दाद दे रहा है, बड़ा तू अच्छा काम करके आया, तूने अपनी इज्जत को बचा लिया। ऐसे हालात के अंदर मेरे और आपके आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। हुजूर ने फरमाया, बेटियों को जिंदा दरगोद करने वालों सुन लो, फातिमा तू बुदअतु मिन्नी, मेरी फातिमा बेटा मेरे जिगर का टुकड़ा।
ये जुमला ये जुमला मोहब्बत नहीं है, ये जुमला जिहाद भी है। आज मैं और आप अपनी बेटी के लिए मोहब्बत का जुमला बोलने तो कोई बड़ी बात नहीं। हमारे मुआशरे में बेटी की इज्जत है, बेटी की तौकीर है, लेकिन उस मुआशरे में ये जुमला बोलना जहाँ पर भाई अपनी बहन को ज़िबा कर रहा हो, बाप अपनी बेटी को जिंदा दरगोद कर रहा हो, उस मुआशरे में ये लफ्ज बोलना कि जिंदा दर बेटियों को दरगोद करने वाला, सुन लो मेरी बेटी मेरे जिगर का टुकड़ा है, ये जुमला मोहब्बत नहीं, जुमला जिहाद है। ये अलम जहाद का अलम था जो मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद किया। फिर हुजूर के मिलाद से मिलाद एक इनकलाब का नाम है मेरे साहब। फिर कैसा इनकलाब आता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले बेटे अपनी माओं को बेच आते हैं मंडियों के अंदर। इतना सफाक माशरा कि तीन बेटे हैं, जिस तरह विरासत बांटी जाती है ना आज, इसी तरह वालदैन को बेच करके जो दिन हो दिनार होते थे वो औलाद बांटा करती थी आपस में, ऐसा मुआशरा। अल्लाह अकबर। फिर ऐसे मुआशरे के अंदर मेरे और आपके आका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई। हजूर ने फरमाया माओं को बेचने वालों, सुन लो मैंने जन्नत सात आसमानों के ऊपर थी खींच के तुम्हारी माँ के कदमों के नीचे रख दी है। फरमाया जन्नत सात आसमानों के ऊपर थी, मैंने खींच के तुम्हारी माँ के कदमों के नीचे रख दी। फरमाया जिसके वालदैन राजी हैं उसका खुदा भी राजी है, जिसके वालदैन नाराज हैं उसका खुदा भी नाराज है। इतना बड़ा मुकाम दिया तो कायनात के हर शख्स को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से इज्जत मिली है। तो मेरे साहब जिसकी वजह से आज हमें इज्जत मिली है, क्या उस महबूब का मिलाद ना मनाए हम? आज लोग पूछते हैं कि जनाब लिखा कहाँ है, तो मैं कहता हूँ लिखे की कमी नहीं, अल्लाह का फजल है, हमारे उलमा दलाइल के अंबार लगा देते हैं, लेकिन मेरा ये छोटा सा सवाल है कि जिक्र महबूब के लिए भी किसी दलील की जरूरत है? जिक्र महबूब अलैहिस्सलाम का छेड़ा हो और उम्मती पूछे लिखा कहाँ है, यह बात समझ में नहीं आती। शुरू से अहले ईमान का यह तरीका रहा है कि वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से अपने ज़ाहर बातन को, अपने ज़ाहर बातन की तस्कीन का जो है वो समा किया करते थे। तो इसी लिहाज से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी को बेटी का मर्तबा दिया, माँ को वहाँ का वालिदा का मुकाम दिया, बल्कि ये सिर्फ हुक्मन नहीं अमलन मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने वालिदैन की मोहब्बत को रखा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक से मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, मस्जिद नबवी में यूं ही कदम रखा, तमाम सहाबा अदब से खड़े हो जाते हैं। जिस वक्त सहाबा खड़े हुए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बरसना शुरू हो गए और एक ठंडी हा भर के कहा कि काश मेरी वालिदा जिंदा होती या उन दोनों में से एक जिंदा होता। आप समझते हैं कि जिस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई तो वालिदे मोहतरम पहली दुनिया से पर्दा फरमा चुके थे, दुर्रे यतीम बन के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और अभी 6 साल की उम्र मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र है। अब वा की रेत पर मुल्के शाम से अपनी वालदा मोहतरमा के साथ वापस आ रहे थे, रास्ते में वालदा मोहतरमा की तबीयत नासाज हो जाती है। तीन अफराद पे ये काफिला मुश्तमिल था, एक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक आपकी वालदा मोहतरमा, दूसरी उम्मे ऐमन जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की खादमा थी। तीन अफराद पे ये काफिला वापिस आ रहा था मक्का की जानब। अबवा की रेत पर जिस वक्त पहुंचे मेरे और आपके आका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मोहतरमा की तबीयत नासाज होती है। जिस वक्त देखा कि ये मेरी जिंदगी के आखिरी लम्हात हैं तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 साल की उम्र थी, उनको करीब बुलाया और करीब बुला करके मेरे हजूर की वालदा ने अपने बेटे से बातें कही। इब्ने हिशाम ने वो तमाम बातें लिखी हैं, बातें कर रही थी और कहा बेटा हर नई चीज ने पुरानी हो जाना है, जो इस कायनात में आया है उसने एक दिन इस कायनात को छोड़ करके जाना है। बेटा मैं भी जा रही हूँ लेकिन जिक्र बाप मेरा जिक्र बाकी रहेगा, क्योंकि तेरे जैसा सुथरा बेटा छोड़ के जा रही है। जिनके बेटे सुथरे होते हैं उन माओ के जिक्र कभी नहीं मिटते, उन माओ के जिक्र हमेशा बाकी रहते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा अभी कुछ बात करना चाहती थी, जबत के टंडर बंधन टूट जाते हैं,
रूह कब से हमसे से परवाज कर गई। अब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 साल की उम्र है, नन्हे हाथों के साथ अपनी वालदा मोहतरमा की कब्र बना रहे हैं, वो मट्टी डाल रहे हैं और अपनी आंसुओं का छिड़काव कर रहे हैं। मैं कहता हूँ होता भी क्या, आज मदीना तो मुनव्वरा में मेरी हजूर की वालदा का इंतकाल होता, सिदरा से जबरील फूल लेके आते, लाखों सहाबा का इजतिमा होता, लेकिन जिस वक्त हजूर की वालदा दुनिया से जा रही है, तीन अफराद पे काफिला मुश्तमिल है, एक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, दूसरी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा और तीसरी हजरत उम्मे अयमन जो सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा की खादिमा थी। जिस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनकी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, ये काफिला चला और मक्कातुल मुकर्रमा में पहुंचा। हजरत उम्मे अयमन ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीर कुरैश हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब के हवाले कर दिया कि आपका बेटा है, रस्ते में इनकी वालदा का इंतकाल हो गया। अभी थोड़ी देर गुजरी ही थी, अभी 8 साल मेरे हुजूर की उम्र थी कि आपके दादा मोहतरम भी दुनिया से इंतकाल कर जाते हैं। आप तारीख की कुतुब उठा के देखें, जिस वक्त अमीर कुरैश के सरदार का काफिला उठा, जनाजा उठा, तो पूरा मक्का ऊंड आया। एक 8 साल का बच्चा है, कभी उस दीवार के साथ लग के रोता है, कभी उस दीवार के साथ चिमट के रोता है। साहिब वो मेरे और आपके महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात थी। ये एक वो भी वक्त था, लेकिन एक वो भी वक्त आया जिस वक्त मदीना मुनव्वरा में मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा करके तशरीफ लाए। फिर अदब की आयात नाजिल हो चुकी हैं, फरमाया खबरदार मेरे महबूब की आवाज से भी किसी ने ऊंची आवाज की, अमल जाया हो जाएंगे, वांतुम लाता शौरुन, तुम्हें शौर भी नहीं होगा। आज इंसान ने दुखों का दौर देखा हो, बाद में अल्लाह तबारक तआला इज्जत अता कर दे, तो इंसान की ख्वाहिश होती है कि मेरे वालदैन ने मेरी गुर्बत भी देखी थी, काश ये दौलत की रेल पेल भी देख लेती। इंसान की ये ख्वाहिश होती है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में जिस वक्त तशरीफ लाए, सहाबा अदब से खड़े हुए, जब सहाबा का ये मोहब्बत का अंदाज देखा, आंखों से आंसू बरसने लगे और रोते हुए मेरे हजूर ने इरशाद फरमाया, काश मेरी वालिदा जिंदा होती, ऐ सहाबा मैं नमाज़े ईशा पढ़ा रहा होता और नमाज़े ईशा में सूरह फातिहा की तिलावत कर रहा होता, इतनी देर में मेरी वालिदा पर्दे को सिरका करके मोहम्मद कह के पुकारती, ऐ सहाबा मैं नमाज छोड़ देता, वालिदा की बात पहले सुन लेता। अमलन प्रैक्टिकल करके सहाबा के सामने वालिदैन की अजमत को रखा। मेरे साहेब, ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद का इंकलाब है। जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, तो फिर एक इंकलाब बरपा हुआ, उर्वे जमीन पर एक इंकलाब बरपा हुआ, एक चेंजिंग आई कि आप देख रहे हैं कि उर्वे जमीन पर क्या क्या कुछ नहीं होता था। अल्लाह अकबर कबीरा, अगर उनकी रहमत ना हो दरमिया में, अभी आग लग जाए दोनों जहां में। आज भी अगर हमारे चेहरे सलामत हैं तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से सलामत हैं। पिछली उम्मतों के हवाल पढ़ के देखें, जो बंदा गुनाह करता है वो खंजीर बन जाता है, कोई बंदर बन जाता है, लेकिन आज अगर हमारे चेहरे सलामत हैं तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से सलामत है। अल्लाह तबारक तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वमा कान अल्लाह लियुअज्जिबहुम वअंता फीहिम, फरमाया महबूब ये मेरी शान नहीं कि मैं इस हालत में लोगों को अजाब दूं कि आप उनके अंदर तशरीफ फरमा हो, इस हालत में मोमिन लोगों को अजाब दूं, ये मेरी शान नहीं है। अल्लाह पर कबीरा। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात हमारे लिए बाइस रहमत है। अल्लाह पर कबीरा। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद के हवाले से बुखारी और मुस्लिम को उठा करके देखें, सहाबाए कराम मस्जिद नबी में तशरीफ फरमा है और आपस में गुफ्तगू चल रही है सहाबा के आपस में दरमियान में। आज हम तो मिलाद सजा करके झोलियां फैला के कहते हैं ना कि सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह। लेकिन उस महफिल के अंदर इतना चिरागा हुआ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ फरमा रहे हैं। सहाबा की महफिल थी, गुफ्तगू हो रही थी, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आकर के पूछा कि मा अजला साकुम, ऐ सहाबा तुम क्यों बैठे हो, तुम्हारा ये जलसा कैसा है, तुम्हारे बैठने की वजह क्या है। जिस वक्त हजूर ने यह सवाल किया
तो सहाबा ने जवाब दिया, नज़्कुरुल्लाह वनहमदुहु अला मा हदाना लिदीनिही वमन्ना अलैना बिका। अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और उसकी हमद कर रहे हैं और उसने हमें इस्लाम अता फरमाया, इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं, इस बात पर कि अल्लाह तबारक तआला ने अपना महबूब हमें अता फरमा दिया। अल्लाह की हमद कर रहे हैं, उसका जिक्र कर रहे हैं और इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं कि उसने हमें दीन इस्लाम अता फरमाया और आप जैसा महबूब हमें अता फरमा दिया। फजल रब्बुल उला, और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा, और क्या चाहिए। अंदाज अपना जमाने से हम जुदा रखते हैं, मियार अपना जमाने से जुदा रखते हैं, हम तो महबूब भी महबूब खुदा रखते हैं। अल्लाह कबीर। साहबा ने अर्ज की या रसूलल्लाह, हम अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, उसकी हमद कर रहे थे और उसने हमें दीन इस्लाम अता फरमाया और आपकी सूरत में जो हम पे फजल फरमाया है, इसका हम अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा कर रहे हैं। अल्लाह सरकार ने फरमाया कि साहबा, क्या तुम कसम दे सकते हो कि यही काम कर रहे थे। अब साहबा हैरान थे, बेजाहिर महल्ले कसम नहीं बन रहा। आपसे पूछे आप कैसे बैठे हैं, आप बोलेंगे हम महफिल में बैठे हैं। क्या करने बैठे हैं, हम अल्लाह उसका रसूल का जिक्र करने के लिए बैठे हैं। कसम का महल नहीं बनता, लेकिन सरकार ने कसम ली। फरमाया साहबा, क्या तुम कसम दे सकते हो कि यही काम कर रहे थे। साहबा ने कसम दी, अर्ज किया रसूलल्लाह, कसम है उस जात की जिसने आपको हक के साथ मबूस फरमाया, हम यही काम कर रहे थे। साहबा ने तो सहाबा के चेहरे पे हैरानी तो थी कि कसम का महला नहीं बनता, सरकार ने कसम क्यों ली। उनकी हैरानगी को, उनकी जुस्तजू को दूर करने के लिए सरकार ने इरशाद फरमाया, सहाबा तुम्हारी कॉल पे, कॉल की सदाकत पे मुझे शक नहीं था, मुझे पता है तुम सच ही बोलते हो, लेकिन मैंने कसम इसलिए दी ली है कि तुम मस्जिद में बैठे थे, मैं हुजरे में बैठा था, अतानी अल जबरील, मेरे पास जबरील अमीन तशरीफ लाए। जिब्रील अमीन आए और आकर के कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा बाहर तशरीफ ले जाके देखिए, जरा देखिए तो सही, आपके गुलाम कौन सा काम कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक तआला आपके गुलामों पर अर्श उला पे फख्र फरमा रहा है। कैसा काम कर रहे हैं आपके गुलाम कि अल्लाह तबारक तआला फरिश्तों में फख्र फरमा रहा है कि कैसे कदरदान निकले हैं, मैंने अपना महबूब अता किया है जो मेरे महबूब की आमद की खुशियां मना रहे हैं। अल्लाह, तो हमारा भी कोई और मकसद नहीं है, हम भी बैठ करके इसी बैठने का यही मकसद है कि हम अल्लाह तबारक तआला का शुक्र अदा कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने अपने महबूब की सूरत में हमारे ऊपर फजल फरमाया है। और ये एक छोटी बात है कि अल्लाह तबारक तआला ने हमें अपने महबूब की उम्मत में पैदा फरमाया। अल्लाह अकबर कबीर। दर्जन से ज्यादा अंबिया की ख्वाहिश थी कि हमें आकाए दो जहां खातमुन नबीयीन की उम्मत में पैदा फरमा दे। ये अल्लाह तबारक तआला का फजल है, हमें कोई दुआ नहीं मांगनी पड़ी। हम सोए थे, मुकद्दर जागे, मौलवी साहब ने आके अजान पढ़ी, कहा मुबारक बहुत मोहम्मद अरबी का गुलाम बन के आ रहा है। अल्लाह तबारक तआला हमें प्यारे आका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और हजूर की गुलामी में जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन। एक नात पढ़ लें तो उसके बाद सलाम पढ़ते हैं। फलक के सितारों, जमी की बहारों, सब ईदें मनाओ हुजूर आ गए। आप पूरी तकरीबें नहीं बोले, मैं आपको कुछ भी नहीं कहा, मैं अपनी गुफ्तगू करता रहा हूँ। अब किसी ने खामोश नहीं रहना, हाथों को झंडे बना ले और हुजूर की नात पढ़े। फलक के सितारों, सारे पढ़ो यार, फलक के सितारों, जमी की बहारों, सब ईदें मनाओ हुजूर आ गए। इस तरह नहीं भाई, हाथों को झंडे बनाओ ना जरा। फलक के सितारों, जमी की बहारों,
सब ईदे बनाओ हुजूर आ गए हैं। सारी नात मैं पढ़ लेता हूँ, हुजूर आ गए हैं आप पढ़ेंगे, ठीक है? ठीक है, ठीक है। फलक के सितारों जमी की बहारों सब ईदे बनाओ हुजूर आ गए हैं। पता नहीं आप मुझसे नाराज हैं यार कि आपको समझ नहीं आ रही, मिलके पढ़े यार। फलक के सितारों जमी की बहारों सब ईदे बनाओ हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए अनोखा निराला वो ज़ीशान आया वो सारे रसूलों का सुल्तान आया अनोखा निराला वो ज़ीशान सारे रसूलों का सुल्तान आया। अरे कज कजा हो अरे बादशाह हो निगाहें झुकाओ हुजूर आ गए पढ़ लो सुबहानल्लाह बदर शाशानी मथे चमके लाट नूरानी काली जुल्फ ते आँख मस्तानी मखमूर अखी हिम्मत बरिया सुबहानल्लाह इस सूरत नो में जहाना खां सच आखा तेरब दी मैं शाना खां जिस शान तो शाना सब बनिया सुबहानल्लाह अजमला कामा अहसन कामा अकमल का किथे मेहर अली किथे तेरी सना मुश्ताक की किथे जाड़िया सुबहानल्लाह
سبحان اللہ رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا جیک قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاوے میرا تے ویر ویران دیاں او باواں ہندے باواں او باپ سراں دے تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں باپ سراں دے تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں ویر مرے تے کنڈ خالی ہوندی باپ مرے سر خالی